हमारी सारी फ्रस्ट्रेशन और स्ट्रेस का कारण है रियलिटी से लड़ना, क्योंकि हम हमेशा उन चीजों को बदलने की कोशिश करते हैं जो हम कभी बदल ही नहीं सकते। इसीलिए एक्सेप्ट व्हाट यू कांट चेंज। आपकी जिंदगी में लोग आपको धोखा देंगे, प्रॉब्लम्स और अनएक्सपेक्टेड चैलेंजेस आएंगे और आप इन्हें रोक भी नहीं सकते। लेकिन जो चीज सच में मैटर करती है वो है सिर्फ और सिर्फ आपका रेस्पॉन्स। इसीलिए अपनी जिंदगी में कोई प्रॉब्लम या स्ट्रेस आने पर उसे पकड़ के मत बैठो, बल्कि खुद से पूछो कि क्या मैं इसे चेंज या कंट्रोल कर सकता हूँ। अगर हाँ तो एक्शन लो, अगर नहीं तो जाने दो। अगर शेर शिकार करने से पहले ये सोचता कि बाकी जानवर उसके बारे में क्या सोचेंगे तो वो भूखा ही मर जाता और कभी राजा भी नहीं बन पाता। इसीलिए स्टॉप सीकिंग वैलिडेशन। देखो, हम ह्यूमंस का नेचर ही कुछ ऐसा है कि हम बिना महसूस किए अपने सभी डिसीजन और सभी एक्शंस को दूसरों के जजमेंट के हिसाब से लेते हैं। लेकिन रियलिटी में जिस तरह आप किसी की परवाह नहीं करते, उसी तरह कोई आपकी परवाह नहीं करता। ये बस आपके माइंड में है। इसीलिए खुल के जीना शुरू करो, बिकॉज द मोर you seek approval, the more you lose yourself। अपनी लाइफ के सबसे अच्छे पलों के बारे में सोचो, अब सबसे बुरे पलों के बारे में सोचो। पता है इन दोनों में क्या कॉमन है कि ये ज्यादा दिनों तक नहीं टिकते, बिकॉज नथिंग इज परमानेंट। देखो, हमारी लाइफ में सुख आने पर हम उससे ऐसे चिपके रहते हैं कि वो हमेशा के लिए रहेगा, और दुख आने पर उससे ऐसे डरते हैं कि वो कभी खत्म नहीं होगा। लेकिन रियलिटी में कुछ भी परमानेंट नहीं है, और जैसे ही आप इस बात को एक्सेप्ट कर लेंगे तो आप एक ऐसी आजादी के साथ जिएंगे जिसको ज्यादातर लोग अपनी पूरी लाइफ में कभी एक्सपीरियंस नहीं कर पाते। बहुत से लोग अपनी पूरी जिंदगी दुखी और डिस्ट्रैक्टेड रहते हैं, क्योंकि वो अपनी हर चीज के लिए हमेशा दूसरों को ब्लेम करते हैं, बिल्कुल एक छोटे बच्चे की तरह। लेकिन रियलिटी में आपकी हर चीज के लिए सिर्फ आप ही जिम्मेदार हो। अगर आप फोकस्ड नहीं हो तो डिस्ट्रैक्शंस को दोष मत दो, अगर आप खुश नहीं हो तो सिचुएशंस को दोष मत दो, और अगर आप सक्सेसफुल नहीं हो तो सिस्टम को दोष मत दो, क्योंकि ये सारी चीजें सभी के लिए सेम है। इसीलिए अपने थॉट्स और एक्शंस को कंट्रोल करो और अपनी सभी चीजों की जिम्मेदारी लेना सीखो, बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे नो वन इज कमिंग टू सेव यू।